पारा जंगल के बीच इस कुटननाला वाटरफॉल की खूबसूरती देखने में फिर से पहुंच जाता हूँ। वाटरफॉल के रास्ते इस बार भी हमको हिरण, काला हिरण और बारहसिंगा दिखाई दिया, क्योंकि आज संडे है तो आज थोड़ी भीड़ तो होगी। और यहाँ पहुँच के देखने मिलता है लगभग 100 से 150 गाड़ियाँ यहाँ पर थी। और वाटरफॉल में भी बहुत से लोग नहा रहे थे। जो वाटरफॉल का पानी है वो कुंड में आके गिरता है। कुंड में भी लोग कूद कूद के नहा रहे थे। ये झरना भगवान शिव को ही समर्पित है, फिर भी यहाँ पर लोग आकर मांस मदिरा का सेवन करते हैं, जो की बहुत ज्यादा गलत है। क्योंकि यहाँ पर महिलाएं, बच्चे, फैमिली सब आए थे और लोग झरने में नहाते हुए शराब पी रहे थे। झरने का पानी अभी बहुत ज्यादा कम है। पानी बढ़ता है तो ये बहुत ही ज्यादा खूबसूरत दिखाई देता है। इसकी खूबसूरती को गंदा ना करें, आप भी आइए और इस वाटरफॉल का आनंद लीजिए।